एक बार परीक्षित नंदन जनमेजय अपने तीन भाइयों के साथ एक लंबा यज्ञ कर रहे थे वहाँ उपस्थित ऋषि मुनि और जनमेजय यज्ञ में व्यस्त थे तभी वहां एक कुत्ता आया कुत्ता चुपचाप ही खड़ा था फिर भी जनमेजय के भाइयों ने उस कुत्ते को पीट कर वहाँ से भगा दिया कुत्ता रोते चिल्लाते अपनी माँ के पास गया उसके माँ ने पूछा बेटा तू क्यों रो रहा है किसने तुझे मारा है कुत्ते ने कहा मुझे जन्मेजय के भाइयों ने पीटा है माँ बोली बेटा तुमने उनका कुछ ना कुछ अपराध किया होगा कुत्ते ने कहा, मां मैंने हविष्य की ओर देखा और ना ही किसी वस्तु को चाटा मैंने कोई अपराध नहीं किया है यह सुनकर माता को बड़ा दुख हुआ और वो जन्मेजय की यज्ञ में चली गई उसने क्रोध से कहा मेरे पुत्र ने हविष को देखा तक नहीं कुछ चाटा भी नहीं, और उसने कोई अपराध भी नहीं किया फिर किस लिए उसे पीटा गया? और उसके तीन ने कुतिया को कोई उत्तर नहीं दिया लेकिन वो कोई साधारण कुतिया नहीं थी वो थी देवताओं की कुतिया शर्मा उनसे कोई उत्तर ना आने से कुतिया ने क्रोध से उन्हें श्राप दे दिया तुम लोगों ने बिना अपराध मेरे पुत्र को मारा है इसलिए तुम पर अचानक ही कोई महान संकट आएगा ऐसा बोलकर वहां से चली गई कुतिया के वहां से जाने के बाद जनमेजय बहुत चिंतित हो गए अपराध तो हो गया था लेकिन वे चाहते थे कि उस श्राप से मुक्ति मिल जाए इसीलिए यज्ञ के संपन्न होने पर वे एक योग्य पुरोहित को ढूंढने लगे और जब वे एक बार शिकार खेलने जाते हैं घूमते घूमते उन्हें एक आश्रम मिल जाता है। वहां पर उन्हें श्रुतश्रवा के एक ऋषि मिलते हैं। उनके एक पुत्र थे सोमश्रवा जो एक महान तपस्वी थे और उनमें इतनी शक्ति थी कि वे किसी को भी कोई भी श्राप से मुक्त करवा सकते थे सिवाय महादेव के श्राप के अपने पिता के कहने पर सोमश्रवा जनमेजय के साथ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जनमेजय सोमश्रवा को बड़े ही आदर से हस्तिनापुर लेके आते हैं जनमेजय के तीनों भाइय उनके सारे आज्ञा को मान के उनके सेवा करते हैं और श्राप से मुक्त हो जाते हैं हमारे बड़े बुजुर्ग ऐसे ही नहीं कहते थे, थे कि खेल खेल में भी किसी भी प्राणी को कष्ट मत देना बात श्राप मिलने या ना मिलने का नहीं है कर्म का फल हमेशा ही भुगतना पड़ता है दोस्तों और एक जरूरी बात अगर आप बहुत देर से मोबाइल देख रहे हैं तो कृपया मोबाइल स्क्रीन को अपने आँखों के सामने से हटाइए और आँखों का एक्सरसाइज कीजिए इसके लिए आप 20 बार धीरे धीरे पलके झपका सकते हैं या फिर दूर का कोई वस्तु को देख सकते हैं ऐसे ही हर आधे घंटे में अपने आँखों का एक्सरसाइज करना न भूलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक प्रेस करें और इस वीडियो का लिंक अपने सर्कल में शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग पौराणिक कथामृत का आनंद ले सके वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद